कोविड-19 को लेकर डॉक्टर हेमंत मोहन से खास बातचीत। खांसी जुकाम बुखार सभी कोरोना नहीं है, भ्रम ना पालें। के लिए मैं के द्विवेदी। आज मैं वरिष्ठ होम्योपैथी चिकित्सक श्री हेमंत मोहन जी के क्लिनिक पर हूं और आइए इनसे जानते हैं कि कोविड-19 के बारे में जो लोगों में तमाम भ्रांतियां हैं। हल्का खांसी जुकाम बुखार भी होता है तो लोग घबरा जाते हैं। तमाम सोशल मीडिया पर ऐसे मैसेज भी वायरल हो रहे हैं जिससे लोग बहुत भयभीत हैं। तो आइए डॉक्टर साहब से जानते हैं कि वाकई कोरोना है क्या और इसके क्या लक्षण होते हैं। देखिए, जैसे हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम होने लगती है तो हमको वायरल जनित बीमारियों का अटैक होने लगता है। कोरोना से घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग मास्क का प्रयोग कर रहे हैं, सैनिटाइज़र का प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन हम लोग को इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। अगर हमें सर्दी जुकाम खांसी बुखार हो रहा है तो हर सर्दी जुकाम खांसी बुखार कोरोना नहीं होता है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है, उनको जुकाम खांसी 12 महीने बने रहते हैं। वो लोग इस समय अगर किसी पब्लिक प्लेस पर जाते हैं और कोरोना से संक्रमित मरीज के संपर्क में आ जाते हैं तो उन्हें कोरोना होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो हमारा कहना ये है, अगर बुखार, सर दर्द, गले में खराश, सूखी खांसी, चेस्ट में जकड़न, निमोनिया के सिम्टम, सीने में सीटी बजने लग पड़े, कई दिनों से बुखार ना उतर रहा हो तो अपनी कोविड-19 की जांच जरूर करा लें और जांच कराने के पश्चात चिकित्सक से राय ले लें, अपने को आइसोलेट कर लें। और हमारे यहाँ चूँकि मैं होम्योपैथिक फिजिशियन हूँ, हमारा आरोग्य धाम डॉक्टर हेमंत मोहन, डॉक्टर आरती मोहन, हम लोगों ने 150 से ज़्यादा कोविड पॉजिटिव मरीजों की इम्यूनिटी करेक्ट करके उनकी रिपोर्ट निगेटिव कर दी है। एट प्रेजेंट मनीषा सोनकर इंटरनेशनल कोच बास्केटबॉल हैलट में एडमिट है। उसकी कंडीशन बहुत ख़राब थी, उसका ऑक्सीजन लेवल डे बाई डे गिरता जा रहा था, उसको वेंटिलेटर की ज़रूरत थी। हमारी आरोग्य धाम की दवाई से वो न्यूरो साइंस हैलट में 2nd फ्लोर पर एडमिट है। आरोग्य धाम की दवाई से मात्र 24 घंटे में उसका वेंटिलेटर हट गया और ऑक्सीजन सपोर्ट 97 हो गया। इसी प्रकार से सीओ कल्याणपुर अजय सिंह जी का हमारे पास फ़ोन आया, सांस नहीं ले पा रहे थे, वो भी वेंटिलेटर पर जाने वाले थे, कुछ घंटे वेंटिलेटर पर रहे, 72 घंटे के अंदर रिकवरी इतनी अच्छी हो गई, उनका फीवर, उनका सर दर्द, जुकाम, खांसी सब कुछ ठीक हो गया। इन दोनों ने मुझे रिटर्न में भी लिख के भेजा है, अभी मैं आपको व्हाट्सएप भी कर दूंगा, आप अपनी खबर के साथ उसको भी ऐड कर सकते हैं। इसी प्रकार से एक भल्ला फैमिली है, उसमें कलकत्ता ट्रांसपोर्टर वाले हैं, उनके 14 लोग घर पे रहते हैं, 9 की रिपोर्ट पॉजिटिव हो गई है। हमने उनसे कहा घबराइए नहीं, बिल्कुल सर्दी जुकाम बुखार की तरह ही इसको मैं ट्रीट कर रहा हूँ। सबको आइसोलेट कर दिया गया है, सीएमओ साहब की टीम आई थी, सबको ले गई है, वहाँ उनका होम्योपैथिक उपचार चल रहा है। बहुत आराम है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। परसों की बात है, तन्मय केसरवानी हमारे ग्वालटोली में रहते हैं, उनको 2 दिन से सर्दी जुकाम खांसी बुखार था, 48 घंटे में उनके सारे लक्षण ठीक हो गए। अब मेरे पास 72 घंटे बाद हुआ है, तो डॉक्टर साहब मेरी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। हमने कहा कैसा महसूस कर रहे हैं? बोले मुझे कुछ भी नहीं है। इस समय वो काशीराम में एडमिट है, उनका कोई इलाज नहीं चल रहा है, होम्योपैथी दवाइयों को ले रहे हैं। मेरी शुभकामनाएं हैं कि 3 से 4 दिन में उनकी जो अगली रिपोर्ट होगी वो निगेटिव होगी। इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसको हल्के में भी ना लें। वो बात ठीक है कि ये आरएनए वायरस है, ये बहुत तेज़ी से म्यूटेट कर रहा है, यहाँ पर ये वीकर फॉर्म में आया है, लेकिन ज़रा सी असावधानी हमारी जान ले सकती है। वो बात ठीक है, इसका मॉर्टेलिटी रेट बहुत कम है, लेकिन हमको बरसात के मौसम में ये बीमारी कम्युनिटी स्प्रेड होने का खतरा रहता है। साथ साथ बरसात में अन्य वायरल बीमारियां जैसे डेंगू है, चिकनगुनिया है, स्वाइन फ्लू का भी खतरा रहता है। तो हम सब लोग को सचेत रहने की ज़रूरत है। और मैं हेमंत मोहन और डॉक्टर आरती मोहन दावा करता हूं कि जितनी भी वायरल बीमारियां होती हैं उसका केवल होम्योपैथिक में ही इलाज है। अगर आप उसमें एंटीबायोटिक पेन किलर दवाई ले लेते हैं तो आपके शरीर की इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। विटामिन सी युक्त डाइट का प्रयोग करें, धूप में बैठें, खट्टी चीज़ें बिल्कुल ना खाएँ, ठंडी चीज़ें बिल्कुल ना खाएँ, धूप से आके ठंडा पानी ना लें, ठंड से जाकर धूप में मत जाएं, थोड़ा सा एसी रात के बाद बंद कर दें। बहुत से लोग 18 या 20 पर एसी चला रहे हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि 25 से ऊपर एसी चलाएं। बॉडी का टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा डिफरेंस होने लगता है तो हमारे गले में खराश होने लगती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हमारा इन्फेक्टेड हो जाता है, उसके साथ जकड़न होने लगती है। बहुत से लोग कहते हैं डॉक्टर साहब हम रात को एसी में सो गए, हमारा बुखार नहीं उतर रहा है। तो बुखार, बहुत से लोग एसी में सो रहे हैं, हर एक को तो बुखार नहीं आ रहा है, इसका मतलब उनकी कोई ट्रैवलिंग हिस्ट्री रही होगी या किसी के संपर्क में वो लोग आए होंगे। तो सोशल डिस्टेंसिंग रखें। माननीय प्रधानमंत्री जी, हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी कॉलर ट्यून के माध्यम से, इतने सामाजिक कार्यक्रमों के माध्यम से जनता को सचेत कर रहे हैं, उसके बाद भी हम सचेत नहीं हो रहे हैं। सोशल डिस्टेंसिंग नाम की चीज़ नहीं देखी जा रही।
लॉकडाउन इतने सारे हो चुके, अगर वो लॉकडाउन सफल हो गए होते तो आज कोरोना महामारी जो उग्र रूप धारण कर रही है उससे हमें ना गुजरना पड़ता। हमारे फ़ोन की स्क्रीन पर दे सकते हैं ये कोविड माधव है, इन्हीं घर में 14 लोग कोविड-19 के शिकार हैं, 9 लोग ठीक हो गए हैं, 4 लोग रह गए हैं, इनको भी काफ़ी आराम है। तो एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कानपुर छोड़ दीजिए, कानपुर के बाहर लखनऊ में जीआरपी स्टेशन में 24 जवान कोविड पॉजिटिव के शिकार हो गए थे, यहाँ से दवाइयाँ गई हैं, 6वें दिन सब अच्छे हो गए। किसी प्रकार से आगरा में, दिल्ली में, चंडीगढ़ में भी काफ़ी मरीज है जिनका हम लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं। एक खुशखबरी की बात और भी है कि आरोग्य धाम में अभी काशीराम और हैलट में 2 पत्रकार और 5 हमारे दूसरे पेशेंट और 17 पुलिसकर्मी भी पॉजिटिव आ गए थे। 6 दिन में हमारी दवाई से सब निगेटिव हो गए हैं। हमने 6,500 से ज़्यादा पुलिसकर्मियों को, आईजी ऑफिस, एसएसपी ऑफिस, एसपी ऑफिस, सारे शहर के थानों को निःशुल्क होम्योपैथिक दवाइयाँ दी हैं। सबकी इम्यूनिटी बढ़ गई है। जिन जिन लोगों ने होम्योपैथिक दवाइयाँ ली हैं उनको हमारी दवाई वैक्सीनेशन का काम करती है, आर्टिफिशियल डिसीज क्रिएट करती है और दूर दूर तक उनको कोरोना होने की संभावना नहीं रहती। डॉक्टर साहब, होम्योपैथी में क्या कोई ऐसी दवाइयाँ हैं जिनको अगर कोई मरीज पॉजिटिव नहीं है या उसे कोई दिक्कत नहीं है, जुकाम बुखार खांसी नहीं है, तो क्या कोई ऐसी मेडिसिन इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए है जो लिया जाए तो मरीज को आराम रहे और वो इस बीमारी से बचा रहे? हमारी दवाइयाँ होम्योपैथी की इम्यूनिटी बढ़ाती हैं। जिन जिन लोगों ने ले ली हैं देखा गया है उनको कोई कोविड की रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई है। लक्षणों के आधार पर इंसुलिन में आर्सेनिक के रस्टाक से डलका मारा है, सुबह शाम इनको अगर हफ्ते भर तक सेवन किया जाए तो बहुत अच्छी इम्यूनिटी होती है। और जब इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है तो हमको दूर दूर तक, चाहे वो कोरोना हो या डेंगू हो या स्वाइन फ्लू या चिकनगुनिया हो, कोई भय नहीं रहता। हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कोरोना ठीक करती है, हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन हमारे शरीर के वाइटल फोर्स को एक्टिवेट करती है। जैसे ही वाइटल फोर्स एक्टिवेट हो जाता है कोई बीमारी हमारे शरीर में नहीं रहती है। तो ये थे डॉक्टर हेमंत मोहन जी, हमने इनसे बातचीत की। डॉक्टर साहब ने बड़े विस्तार से बताया कि तमाम कोविड पॉजिटिव मरीज भी इनके संपर्क में आए जिनका इलाज इन्होंने किया, और सीओ कल्याणपुर को भी मेडिसिन दी थी, उनकी भी तबीयत काफ़ी ख़राब थी, खांसी जुकाम बुखार उनको काफ़ी था, उनको दवा देने से उनको बड़ा आराम हुआ। और शहर के पुलिस विभाग को, एसएसपी ऑफिस से लेकर कई थानों के सिपाही और दरोगा सभी स्टाफ को डॉक्टर साहब ने निःशुल्क दवाइयाँ दी है। और ये डॉक्टर साहब का दावा है कि रस्टाक्स और डलकामारा अगर ले लिया जाए तो इम्यूनिटी बढ़ जाती है, खांसी जुकाम बुखार का खतरा नहीं रहता। और इन छोटी छोटी चीज़ों से, खांसी जुकाम बुखार से घबराने की ज़रूरत नहीं है। सभी कोविड नहीं होता, सभी कोरोना पॉजिटिव नहीं होता। अगर सावधानी बरतें, मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें तो निश्चित रूप से इससे बचा जा सकता है। नमस्कार, पारस नेम न्यूज़ के लिए मैं के द्विवेदी, नमस्कार।